ये 12+12 का स्टेटर है और ये इसका स्टेटर मोटाई बहुत ज़्यादा है। पंद्रह mm है। शॉर्ट को गया है और इसका डाटा निकालेंगे फिर बताते हैं आपको। और ये एल्युमिनियम में है पूरा रिबैंडिंग। इसमें कपड़ डालेंगे फिर इसको देखेंगे। इतना बड़ा बड़ा खचा है, ये देखो उंगली घुस रहा है। ऐसा स्टेटर है यार।